भाई लोगों, आपको पता है कि जब भी आज सायरन बजे तो जितने भी अपने फौजी भाई और जितने भी पुलिस भाई, जितने भी आपको जो भी रूल्स सिखाए, जो भी आपको बताए, उन रूल्स को मेरे भाई आप लोग फॉलो करना। और जितने भी हो, मैं आपको ये बताता हूँ, आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है 1% भी। ये साले कुछ भी कर ले, एक तुम्हारा बाल भी बाका नहीं होने देंगे जब तक हम लोग हैं, तब तक तुम्हारे हम एक खरोच भी नहीं आने देंगे, हम तुम्हें बता देते। बस तुम्हें तो क्या करना है, जो रूल्स आपको बताए ना, पालन करना है, पालन। आपको पता है पूरी दुनिया का अगर देखा जाए ना, तो इंडिया का सबसे बेस्ट डिसिप्लिन होता है, एक खरोच भी नहीं आने देंगे। ये क्या है, इस जैसे कई आए हैं और कई गए हैं।